हेलो दोस्तों, नमस्कार। मेरा नाम श्रीकांत है और दोस्तों आज हम आपको बताएंगे एक मिस्त्री के पास बिना जाए, बिना कहीं जाए और बिना पंखा खोले आप क्या क्या चीज़ से 2 तरीके ऐसे बताऊंगा कि आपके जो पंखे में साउंड जो आता है, जो आपको हमेशा चिक चिक करके या कुछ तरह से आता होगा, जो आपको परेशान करता रहता है। तो मैं 2 तरीके आपको ऐसे बताने वाला हूं जो आपको बिना मिस्त्री के पास जाए, बिना पंखा खोले आप ऐसे ही सही कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। अगर हमारी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और सब्सक्राइब कर ज़रूर कर लेना। हम आपके साथ बने रहेंगे और ऐसे ही कोई सवाल पूछना हो तो मुझे कमेंट ज़रूर करें। तो चलिए दोस्तों बने रहिए। तो दोस्तों सबसे पहले आपने वायरिंग, तो इसके बेयरिंग भी ठीक है और सब कुछ ठीक है। सबसे पहले दोस्तों आपने इसका जो कैप है वो ध्यान से देखना है, कहीं वो नीचे तो नहीं लग गया है। जैसे कि दोस्तों आप देख पा रहे होंगे मेरे जो कैप है मोटर से कुछ दूरी पे है, ठीक है। तो आपको कुछ ऐसा ही रखना है, ठीक है। अगर ये नीचे लग चुका है तो दोस्तों इसका मतलब इसके कैप पे ही प्रॉब्लम है। आपको कुछ इस प्रकार ये रोकना है, कैप दूर ऐसे कुछ सिस्टम से रोकना है ताकि ये ऊपर नीचे को ना आए। अगर आपके मोटर से सट रहा है तब, जैसे सीलिंग फैन के टकरा रहा है, तो चिक चिक की आवाज़ ज़रूर आएगी। और दोस्तों एक बार इसके सारे प्लास से जो नट होते हैं वो अच्छी तरह से कस लें। इसकी सेफ्टी पिन पहले आप निकालेंगे, उसके बाद अच्छे से नट कसेंगे, ठीक है दोस्तों। उसके बाद ये प्रॉब्लम आपकी 100% नहीं तो 80% तो पक्का ठीक हो जाएगी। दूसरे तरीके की चलिए दोस्तों बात करते हैं। तो देख सकते हैं दोस्तों ये पंखा चल रहा है, आपको साउंड की आवाज़ नहीं आ रही होगी, पर ये थोड़ी आवाज़ कर रहा है, चिक चिक रुक रहा है और थोड़ा टाइट भी चल रहा है, ठीक है। तो दोस्तों चलिए हम आपको बताते हैं कैसे सही करना है। ये आप पंखा ऊपर से भी कर सकते हैं और हमने आपको दिखाने के लिए पंखा नीचे उतार लिया है। तो चलिए दोस्तों हम आपको बताते हैं इसमें क्या करना है। पहले आपने इसको कैप को ऊपर कर लेना है। कैप ऊपर करने के बाद दोस्तों आपने पूरा कैप ऊपर कर लेना है। आप ये चाहें तो ऐसे भी कर सकते हैं। और जो आप देख पा रहे हैं जो नीचे इसकी कैर है जिसमें शाफ्ट लगी हुई है, यहाँ पर देख सकते हैं। तो यहाँ पर आपने दोस्तों अभी देखिए कितना टाइट घूम रहा है, फ्री नहीं है थोड़ा। तो दोस्तों यहाँ से आवाज़ आती है, तो आपने क्या करना है दोस्तों, इसमें ना इंजन ऑयल ही डालना है, कोई घरेलू तेल ना डालें। इंजन ऑयल थोड़ा सा लेके, इसमें ज़्यादा नहीं डालना है दोस्तों। अगर आपने कोई और ऑयल का, जैसे कोई और तेल का इस्तेमाल किया तो ये आपका पंखा ख़राब भी हो सकता है। तो सिर्फ इंजन ऑयल ही इसमें डालें, जो हमारा सर्विस वाला तेल होता है, थोड़ा सा कहीं से ले लें, आपके पास पुराना होगा, और उसमें डाल के थोड़ा घुमाते रहें। हर बार डाल के थोड़ा थोड़ा घुमाते रहें, तो ये आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। और ये कैप का मैंने आपको बता ही दिया। तो यहाँ पर दोस्तों आप अच्छे से तेल डाल के और इसको घुमाते रहें 1 मिनट में। और यहाँ जब डालना होगा दोस्तों तो आपको पंखा खोलना ही पड़ेगा अगर इसमें प्रॉब्लम। वैसे ज़्यादातर इसमें ही ज़्यादा प्रॉब्लम आती है जिसमें हमने अभी ऑयल डाला। तो इसमें आप ऑयल डालेंगे तो आपका पंखा बिल्कुल ठीक चलेगा और बढ़िया कंडीशन में रहेगा। और ये देख सकते हैं दोस्तों ये वायरिंग जो है ऊपर वाला है। अगर ये वाला ख़राब होता है तो दोस्तों आपको पंखा खोल लेना है और इसमें बढ़िया से ग्रीसिंग कर देनी है और ऑयल डाल देना है जैसे ऊपर वाले में डाला। अगर आप पंखा खोल ही रहे हैं तो इतना भी कर लें। तो दोस्तों कैसी लगी वीडियो, प्लीज़ सब्सक्राइब करें।